हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी S22 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा, इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए, आपको मोबाइल फ़ोन के स्टेटस बार में अगर आपका ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को जो है बंद करके रखना है। और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है ना, ये जो एयरप्लेन मोड होता है, अगर एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू रहता है तो इससे भी प्रॉब्लम आती है स्पीकर के साउंड में। ठीक है ना, तो इसे आपको बंद करके रखना है। अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है ना दोस्तों, ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो इन्हें आपको बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी अदर समय इन्हें आपको बंद करके रखना है। ठीक है ना, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि देखिए, यहाँ पर आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं ना, तो हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ छोटी-मोटी कमियाँ आने लग जाती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, सबसे पहले तो आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रख लेना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे आपको टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है। देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है, किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो आपको है ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव या प्रेशर नहीं लगाना है स्पीकर में, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स है ना वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। इसलिए आपको हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना रीसेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो रीसेट पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको है ना सबसे नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। आपका मोबाइल फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा का सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने थे, इससे आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। ठीक है।